नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आज हम आपको जापानीज लैंग्वेज में पशु और पक्षियों के नाम सिखाने जा रहे हैं। आप भी अपने बच्चों को सिखाइए और उनका ज्ञान बढ़ाइए। आइए सीखते हैं इस बच्ची के साथ में। रायोन रायोन मिस शेर, कारूसा कारूसा मिस कौवा, रोबा रोबा मिस गधा, न्यूजूमी न्यूजूमी मिस चूहा, उमा उमा मिस घोड़ा, टोरी टोरी मिस चिड़िया, इनू इनू मिस कुत्ता, उसी उसी मिस गाय। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।